हेलो, मैं रचना वर्मा उज्जैन से आई हूँ। यहाँ हम लोग एक नेचर कैंप में हैं और एक सोच के आए थे, एक नॉर्मल सा मतलब कैंप है, ठीक है, मतलब लेकिन यहाँ आने के बाद इस जगह वाओ, अनबिलीवेबल कि इतनी शानदार जगह है। हमको ये कैंप मिलेगा। पास में नदी बह रही है, मतलब पूरा प्राकृतिक, बहुत ही सुपर्ब। दूसरा, यहाँ की फैसिलिटीज, यहाँ की वाइब्रेशंस इतना अमेजिंग फील करा रहे, बहुत ही पॉजिटिव व्यूज। और यहाँ के जो रूम्स वगैरह, यहाँ का स्टाफ का भी बहुत अच्छा कोऑपरेट मिल रहा है। और खाने में भी बहुत, जो मतलब कैंप के हिसाब से जो सात्विक होना चाहिए पूरे टाइम पर, सब कुछ बहुत शानदार लगा। उसके लिए मैं यहाँ के सभी ऑनर और सभी के लिए बहुत थैंक्सफुल हूँ। कितनी अच्छी जगह इस कैंप को अरेंज करवाया, तो थैंक यू सो मच।